इस वीडियो के मकासद वालिदैन की रहनुमाई के लिए हरूफ अलिफ ता खे की उनकी आवाज़ों के साथ दोहराई करना, हर्फ दाल और उसकी आवाज़ से मुतारफ़ करवाना, हर्फ दाल के ज़ख़ीरा अल्फाज को तस्वीरों के ज़रिए मुतारफ़ करवाना और उन ज़ख़ीरा अल्फाज में दाल की आवाज़ की पहचान करवाना, हरूफ तहज्जी के हरूफ अलिफ ता दाल को तरतीब देना, हर्फ दाल की लिखाई दुरुस्त तरीके और बनावट से करवाना। हुरूफ के नाम और उनकी आवाजें। अलिफ ता खे। अलिफ अंगूर, अलिफ से अंगूर। अलिफ मद आंख, अलिफ मद आ से आंख। बे ली, बे से बिल्ली। पे प्याज, पे से प्याज। ते तस्बीह, ते से तस्बीह। टे टमाटर, टे से टमाटर। से मर, से समर। जीम जुगनू, जीम से जुगनू। चे चीकू, चे से चीकू। हिजाब, हे से हिजाब। खेमा, खे से खेमा। आओ बच्चों, हम एक हर्फ का नाम और उसकी आवाज निकालना सीखते हैं। दाल द, दाल द, दाल द, दाल द, दाल द, दाल द। दाल से दीवार, द ईवार, द ईवार, द ईवार। दाल से दीवार। दाल से दुनिया, द निया, द निया, द निया। दाल से दुनिया। दाल से दाढ़ी, द आड़ी, द आड़ी, द आड़ी। दाल से दाढ़ी। आओ बच्चों, हुरूफ अलिफ ता दाल को तरतीब दें। अलिफ, बे, पे, ते, टे, से, जीम,
चे, हे, खे, दाल। बच्चों, आओ दाल लिखना सीखते हैं। द, द, आओ बच्चों, देखें ये आवाज कैसे निकालते हैं। द, द, द,